Precaution: use only sketch pen for color. Treatment should be taken for 4 hours once a day. Patients should not stop their medicines immediately. Ladies should not treat themselves by pregnancy and periodic cycle. After treatment, if there is irritation, remove the color. नमस्कार दर्शकों, मैं हूं केतन चावड़ा। आपका स्वागत है कलर थेरेपी में। अगर आपको सर्दी और खांसी है तो कलर थेरेपी में इसका बहुत ही आसान सा ट्रीटमेंट है। इसके लिए आपको एक स्केच पेन लेना है ब्राउन कलर का, और आपके हाथ में आगे की साइड पे फर्स्ट फिंगर पे यहाँ पे एक डॉट करना है और मिडिल फिंगर पे यहाँ पे, इसी हाथ में बैक साइड पे भी 2 डॉट्स बनाने हैं। एक फर्स्ट फिंगर पे यहाँ पे और एक मिडिल फिंगर पे यहाँ पे। धन्यवाद।